Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आज हम रिव्यू करेंगे नोकिया 105 2019 मॉडल का। बहुत ही प्यारा मोबाइल है और बहुत ही अच्छा मोबाइल है, सिंपल मोबाइल है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ये नोकिया 105 2019 मॉडल है।